चालू हो गया। WPS1 वेल्डिंग है और ये चालू होगा। कॉइल से हीटिंग हो रहा है, कॉइल से हीट हो रहा है। ये हीटिंग मशीन है और ये हीटिंग मशीन है भाई, ठीक ना। हीटिंग मशीन है, हीट हो गया। ये वेल्डर है सुमन मंडल और ये WPS1 अभी चालू होने वाला है। WPS1 स्टिंगर हो गया है वेल्डिंग। WPS1 चालू है, 1 स्टिंगर। और ये 24 इंची का लाइन है, दो वेल्डर मार रहा है, मिस्टर जॉनसन और सुमन मंडल। चालू हो गया है हल्का सा कम करता, हल्का सा। और एक कॉइल से हीट होता है इसको। और दूसरा बात है कि 24 इंची का लाइन है। ये हीटिंग मशीन है, यात्रा पे चल रहा है लाइन। और ये स्टिंगर का फर्स्ट ट्रक चालू है। ये भी सुमन मार रहा है, सुमन मंडल वेल्डर वेल्डिंग कर रहा है। चालू है भाई, चालू है। थोड़ा सा पड़ेगा। ऑयल हीटिंग है, वेज निकलेगा अब। और 1 से 2 रॉड और बटन में लगेंगे। वेल्डर पोजीशन लेते हुए बटन में वेल्डिंग चालू कर